बहुत समय पहले एक मायापुर नाम का जंगल था। मायापुर नाम के जंगल में बबलू राजा का राज्य था। बबलू राजा के राज्य में जितने भी पशु और पक्षी रहते थे उन सबको रोजाना राजा को आकर सलाम करना होता था। मायापुर जंगल में सब कुछ अच्छे से चल रहा था। सारे पशु और पक्षी अच्छे से अपना जीवन यापन कर रहे थे। कुछ समय बाद मायापुर जंगल में एक गधा आ जाता है। उस गधे के बारे में ये बात मशहूर थी कि उस गधे की जुबान काली है। वो गधा जिसके बारे में जो भी बात कह देता वही बात सच हो जाती थी। अब ये गधा मायापुर जंगल में ही रहने लग गया था। इसको इस जंगल में रहते रहते कई दिन हो गए थे, लेकिन ये अभी तक राजा के दरबार में राजा को सलाम करने नहीं पहुंचा था। और जब इस बात का राजा को पता लगता है तो वो अपने दरबार में उस गधे को बुलाने के लिए मोंटू बंदर को भेजता है। मोंटू बंदर गधे के पास जाकर गधे से बोलता है, मिस्टर गधे, तुमको हमारे जंगल के राजा ने बुलाया है। चलो तुम मेरे साथ। देखो, मैं कहीं भी नहीं जाने वाला तुम्हारे साथ। मैं बड़ी मुश्किल से दूसरे जंगल से भागकर यहाँ आया हूँ ताकि मैं यहाँ खाऊं और आराम करूं। मिस्टर गधे, तुमको हमारे जंगल के राजा ने बुलाया है। तुम अभी तक राजा को सलाम करने भी नहीं पहुंचे। देखो, मैं कभी भी किसी को कोई सलाम करने कहीं नहीं जाता। अगर तुम्हारे राजा को मेरा सलाम चाहिए तो उनको बोलो यहाँ आए मेरे पास। मिस्टर गधे, तुम कुछ ज्यादा नहीं बोल रहे हो क्या? राजा से कहकर तुम्हें ऐसी सजा दिलवाऊंगा कि तुम्हें पता लग जाएगा कि फालतू कैसे बोला जाता है। अच्छा, तुम मुझे सजा बाद में दिलवाना, पहले खुद का ख्याल कर लो। कहीं ये पेड़ की डाली टूटकर तुम्हारे ऊपर ही नहीं गिर जाए। बस गधे ने इतना बोला ही था कि तुरंत मोंटू बंदर के ऊपर एक पेड़ की डाली टूटकर गिर जाती है और मोंटू बंदर के सर में लग जाती है। वो उछलता उछलता वहां से राजा के दरबार पहुंच जाता है और राजा को बोलता है, महाराज, मैं गया था उस गधे को बुलाने, लेकिन वो नहीं आया और उसकी जुबान इतनी काली है कि उसने मुझसे बोला कि मेरे ऊपर पेड़ की डाली टूटकर गिर जाए। तो वो गिर गई और मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है अभी। अच्छा मोंटू बंदर, उस गधे की इतनी हिम्मत कि उसको हमने बुलाया और वो नहीं आया। चम्मचील, जाओ उस गधे को पकड़कर मेरे पास लेकर आओ। छम्मोचील महाराज का आदेश पाकर तुरंत उड़ती हुई गधे के पास जाती है और गधे को पकड़कर महाराज के सामने लाकर खड़ा कर देती है। तभी महाराज गधे से बोलते हैं, अरे मिस्टर गधे, तुम्हें किस चीज का घमंड है इतना? मैंने तुम्हें बुलाया और तुम आए नहीं। अब मैं तुम्हें ऐसी सजा दूंगा कि तुम बचोगे नहीं जिंदा। अच्छा, तो आप मुझे सजा देंगे? महाराज,
आप मुझे सजा देने से पहले अपना ख्याल कर लीजिए, कहीं आपकी ही तबीयत खराब ना हो जाए। गधे के इतना बोलते ही जंगल का राजा गुस्से में आ जाता है और गधे पर हमला करने ही वाला होता है कि उससे पहले उनकी तबीयत खराब हो जाती है। अरे महाराज, क्या हुआ आपको? आप ऐसे बैठ क्यों गए? अरे मोंटू बंदर, मुझे पता नहीं अचानक से क्या हो गया, मुझे बहुत चक्कर आ रहा है। महाराज, इस गधे के बारे में ये बात आसपास के सभी जंगल में मशहूर है कि इस गधे की जुबान काली है। ये जो भी बोलता है वो सच हो जाता है। एक बार तो इसने किसी के मरने की बात बोली और वो बेचारा सच में ही मर गया। हाँ हाँ, तुम्हारा ये तोता बिल्कुल सही बोल रहा है। चाहो तो मैं तुम सब में से किसी के मरने की बात बोलूं? नहीं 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 नहीं, मत बोलो मत बोलो। ठीक है, नहीं बोलता हूँ। जाओ अब तुम सब यहाँ से, मुझे थोड़ी देर बैठकर आराम करना है। और तुम में से अगर कोई आया और मुझसे फालतू की बकवास की तो ये मिस्टर गधा छोड़ेगा नहीं तुम्हें। ऐसी ऐसी बात बोलूंगा ना, सबका जीना हराम हो जाएगा। हा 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 हा। गधे की ये बात सुनकर जंगल के सारे पक्षी और जानवर डरकर वहां से भाग जाते हैं और वो सभी जंगल में एक जगह जाकर बैठ जाते हैं। तभी वहां पर एक चिड़िया उड़ती हुई आती है। वो चिड़िया उन सब से पूछती है, अरे क्या हुआ? आप सब यहाँ पर कैसे बैठे हुए हो और मुझे तो कुछ उदास भी लग रही हूँ। अरे चिड़िया, क्या बताऊं तुम्हें अब मैं, हमारे जंगल में एक गधा आ गया है और उसकी जुबान भी काली है। वो कुछ भी बोलता है वो सच हो जाता है। उसने हमें परेशान किया हुआ है, उससे हम कैसे पीछा छुड़ाएं, बस वही सोच रहे हैं। हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा। अगर तुम हमारी कुछ मदद कर सको तो तुम्हारा एहसान होगा मायापुर जंगल पर। अरे महाराज, मैं भी तो इसी जंगल में रहती हूँ। मेरा फर्ज है आपकी मदद करना, इसमें एहसान कैसा। मैं अभी जाती हूँ उस गधे के पास। चिड़िया उस गधे के पास पहुंच जाती है। चिड़िया के हाथ में एक खत होता है और चिड़िया ऐसे अनजान बनती है जैसे कि तो उसको कुछ पता ही नहीं है। चिड़िया वहां जाकर बोलती है, बबलू राजा कहाँ हो आप? आपके लिए ये फरमान आया है, इसे पढ़ लो आप। अरे चिड़िया, तुम्हें दिखाई नहीं देता क्या? मैं हूँ यहाँ पर, मिस्टर गधा। कोई तुम्हारा बबलू राजा नहीं है, भगा दिया उसको मैंने यहाँ से। अच्छा, मुझे तो ये फरमान देना था राजा को ताकि वो पढ़ सके। कुछ जरूरी सूचना है इस जंगल के लिए, लेकिन आप तो गधे हो, आपको तो पढ़ना लिखना आता नहीं है, आप पढ़ नहीं सकते। अब हमें कैसे पता लगेगा कि क्या जरूरी सूचना है हमारे जंगल के लिए? अरे चिड़िया, मैं एक पढ़ा लिखा गधा हूँ, तभी मुझे मिस्टर गधा बोला जाता है। दो इधर, मैं पढ़ता हूँ क्या है तुम्हारा फरमान। और हाँ, इंग्लिश में हुआ ना तो भी पढ़ लूँगा, इतना पढ़ा लिखा हूँ मैं। गधा
चिड़िया से वो फरमान लेकर पढ़ता है। मैं अपने बारे में ये बात बोलता हूँ कि अभी यहाँ पर दो लोमड़ी आए और मुझे उठाकर लेकर जाए और मुझे इतना मारे कि मैं इस जंगल की तरफ दोबारा आना भूल जाऊं। बस गधे ने इतना बोला ही था कि सच में दो लोमड़ी आकर उसको वहां से उठा कर लेकर जाती है। इस तरह चिड़िया अपनी बुद्धिमानी से गधे के मुंह से गधे के बारे में ही गलत बात निकलवा देती है, जिससे कि उसकी बातें सच हो जाती है और पूरे मायापुर जंगल को गधे से मुक्ति मिल जाती है और बबलू राजा फिर से अपने जंगल को अच्छे से संभालने लग जाता है।